यहाँ पर मैंने रखे हुए हैं। इसलिए मैंने 2 गुटली डली ले ली है। उसके अलावा मैंने एक अदरक का टुकड़ा लिया है, बड़े साइज़ का है। 2 1/2 स्टिक्स मैंने दालचीनी की ले ली है, हाफ टी स्पून मैंने काली मिर्च ले ली है। बहुत आसानी से वीडियो बन जाती है, हमें बस ये करना है कि जो मैंने आपको गुड़ दिखाया है हमें इसको कूट लेना है मोटा-मोटा, बारीक पीसना नहीं, मोटा-मोटा कूट लेना है। बस गुड़ को मैंने कूट लिया है, कूट मैंने आप ये देख रहे हैं, इस तरह मैंने इसे कूट लिया है, पैन में से डाल दिया है, फ्लेम आपने बिल्कुल लो रखना है, हाई फ्लेम पे अगर इसे कुक करेंगे तो बहुत जल्दी जलने लगेगा। 1 चम्मच आपने इसमें टेबलस्पून आपने पानी डाल देना है, तो इसे आसानी से मेल्ट हो जाएगा, डिसॉल्व नहीं हो जाता। ये देखिए बस गुड़ जो है डिसॉल्व होना शुरू हो गया है। फ्लेम मैं आपको दिखाती हूँ अभी कि मैंने कितना लो रखा हुआ है, तेज होगा तो जल जाएगा। मैंने 1 टेबलस्पून पानी डाला था, क्योंकि इसमें लग रहा था कि इसमें पानी डालना चाहिए, तो 1 टेबलस्पून मैंने इसमें पानी डाल दिया था। मैं इसे 5 मिनट और कुक करूँगी। उसके बाद जो चीज़ें मैंने आपको दिखाई थी मैं इसमें डाल दूँगी। अब जो चीज़ें मैंने आपको दिखाई थी मैंने बारीक पीस कर रखी है, इस टाइम मैं इसमें डाल दूँगी और डाल के मैं इसे थोड़ा-सा और पका लूँगी। देखिए इतना बारीक आपने पीसना है, अदरक और दालचीनी को बिल्कुल बारीक पीस है, ताकि इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाए। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, क्योंकि अदरक की दालचीनी की बहुत अच्छी खुशबू आती है। काली मिर्च आप देख रहे हैं बिल्कुल मोटी-मोटी कुटी है, बारीक पीसी नहीं, क्योंकि गले में लगती है, इसलिए आपने इसे मोटा-मोटा कूटना है। बस इसे 5 मिनट बस लगेंगे और ये रेमेडी हमारी तैयार है। ये देखिए बस हमारी रेमेडी बनके तैयार हो चुकी है, बहुत ही फायदेमंद है। अब आपने इसे इस्तेमाल किस तरह करना है, रात को आपने आधा कप गर्म पानी लेना है, इतना गर्म जितना आप आसानी से पी सकें। उसमें हाफ टी स्पून आपने इसकी जो रेमेडी तैयार की है गुड़ अदरक दालचीनी की, वो आपने हाफ टी स्पून डाल के इसमें डिसॉल्व करके आपने पी लेनी है और उसके बाद आपने कोई चीज़ नहीं खानी। ये तरीका सुबह भी करें, और अगर आप पानी डाल के नहीं उसे यूज़ करना चाहते तो आप हाफ टी स्पून जितना कैंडी का साइज़ होता है उसे मुँह में डाल के उसे आराम से चूसते रहें। बहुत मज़ेदार भी होता है, बहुत टेस्टी भी है और फायदेमंद भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसमें जितनी चीज़ें मैंने डाली हैं वो सारी गले के लिए बहुत ही फायदेमंद है, क्योंकि मौसम बदलता है तो गले बहुत खराब होते हैं। मेरा अपना गला भी बहुत खराब था, तो इसलिए मैंने रेमेडी तैयार करके रखी है। ये तकरीबन 1 महीने के लिए हमारी सेफ